देखो पापा की परी भाई। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ब्लॉगर नितेश। आई होप आप सभी बढ़िया होंगे और एकदम से मस्त होंगे। तो बेसिकली मुझे भाई बाइक का टायर चेंज करवाना था, पीछे वाला। तो मैं सोचा हूँ एक बार टायर का पूछ के आ जाऊँगा, टायर का क्या कॉस्ट वगैरह रहेगा और कितने तक और क्या सेट होने का प्राइस वगैरह रहेगा। तो पहले उससे पहले एक अच्छी सी राइड मार लेता है। वैसे तो टायर भाई मेरे को चेंज करवाना ही करवाना है, क्योंकि टायर अब ज़्यादा ही कुछ ग्रिप छोड़ रहा है। टायर पे भाई बिल्कुल ग्रिप नहीं बन रही है और टायर स्किड भी कर रहा है। तो इसी के साथ भाई अपन पहले ही अगर चेंज वगैरह करवा लेते हैं ताकि दिक्कत वगैरह ना हो बाद में। तो अभी देखते हैं, पहले एक सोलो हूँ आज वैसे भी, तो एक अच्छी सी राइड मार के आ जाएंगे। उसके बाद जाएंगे टायर वगैरह चेंज करवा के आ जाएंगे। अगर जचेगी तो टायर चेंज करवा दूँगा, वरना तो देखता हूँ एक दो दिन बाद में या मंथ एंड में चेंज करवाना ही करवाना है वो तो, क्योंकि टायर बहुत ज़्यादा स्किड मार रहा भाई, बिल्कुल ग्रिप नहीं छोड़ रहा। तो टायर चेंज करवा लेते हैं टाइम पर। बाकी आज भाई 16 हैं। मनीष भाई गए हुए हैं दिल्ली किसी काम की वजह से, और दूसरा मनीष है जो भाई ऑफिस वर्क के अंदर है, तो उसको ऑफ नहीं है। और अपना आज संडे है तो अपना तो भाई ऑफ ही है। तो चलो भाई सोलो में थोड़ा मज़ा करते हैं। वैसा तो मुझे मालूम है सोलो के ब्लॉग ज़्यादा कुछ पसंद नहीं आते होंगे आपको, क्योंकि सोलो में मज़ा अलग है भाई। लेकिन फिर भी ट्राई करेंगे पूरा सोलो में मज़े करने की। ओ खड्डा है गए। तो चलते हैं थोड़ा सिटी के अंदर, देखते हैं टायर कौन सा बेस्ट रहेगा हमारी बाइक के लिए, क्योंकि हमें अच्छी ग्रिप चाहिए। और ऑलमोस्ट टायर मेरा पुराना वाला काफ़ी लंबा चल गया है। लमसम मैंने अराउंड 20,000 कुछ किलोमीटर अपना टायर चला चुका हूँ। और न्यू टायर के लिए तो भाई कम से कम ज़्यादा ग्रिप होना चाहिए। बस दिक्कत क्या है, लीन के अंदर थोड़ी फट रही है, क्योंकि लीन अच्छे से नहीं हो पा रहा, क्योंकि टायर नीचे से छोड़ रहा है ग्रिप। बाकी तो भाई देखते हैं। ओए हाय क्या शिफ्ट हो रहा है, निकाल लूँ। हो खड्डे है भाई, खड्डे। तो देखते हैं, थोड़ा मार्केट के अंदर चलते हैं। भाई ये वाले लीन जो काफ़ी सही लगता है, उनका भी आज थोड़ा फट रहा है। ओ ब्रेकर्स भाई हाँ भाई, ऐसा लगा स्टॉप ही उठ गई। जगह छोड़ रहा है भाई, ग्रिप नहीं मिल रही है। आगे लेंस तो खतरनाक है भाई। अब ये देखो, जहाँ पे लग रहा है कि जहाँ अच्छी खासी ग्रिप हो जाएगी, वहाँ भी ग्रिप नहीं बन रही है। इसलिए भाई पूरा कॉन्फिडेंस अभी डाउन चल रहा है, क्योंकि लीन, हाँ हालांकि लीन अच्छा हो सकता है, लेकिन थोड़ा सा डर है भाई लीन के चक्कर में भाई पूरा टायर एकदम स्लिप ना हो जाए। हाँ ये देखो पापा की परी वाइस। चलो भाई टायर को गर्म करते हैं अच्छे से।
सड़कों पे भाई मज़ा अलग है भाई, क्योंकि ये सड़कें हैं बहुत प्यारी, और ऊपर से इन सड़कों पे भाई ट्रैफिक वगैरह भी होता है तो अच्छे से जगह मिलती है अपने को, तो निकालने में दिक्कत वगैरह भी नहीं आती। बाकी तो भाई ट्रैफिक तो इधर भी है भाई कसम पे। भाई बुधवार हो तो अलग बात है, बाकी बुधवार वाले दिन भी यहाँ पे ट्रैफिक खतरनाक रहता है, क्योंकि गणेश जी का मंदिर है, और ब्लॉग वगैरह में देखा ही होगा आपने। भाई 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 बाइक सारी हैं। चांस तो नहीं है, लेकिन फिर भी देखते हैं। ये चल रही है दिमाग के अंदर कि MRF का डलवाऊँ या अपोलो का डलवाऊँ, तो ये कुछ समझ नहीं आ रहा है। बाकी गाइस आप कमेंट करो कौन सा सही रहेगा, MRF सही रहेगा या अपोलो, आप कमेंट करो तो देखते हैं भाई कौन सा लेना चाहिए। और चिच्चा बाकी जाते लगता है, मुझे तो लगता है भाई अपोलो ठीक रहता है। बाकी मनीष भाई ने जो चेंज करवाया उसमें MRF का टायर था, और उसके भी भाई आराम से अच्छी खासी ग्रिप थी। बाकी तो भाई देखना पड़ेगा कौन सा टायर बेस्ट रहेगा। आप थोड़ा कमेंट करके सजेशन करो भाई, मेरे को तो कुछ समझ आ नहीं रहा है कि कौन सा टायर लूँगा अपनी बाइक के लिए, क्योंकि भाई जिस जगह से हम चलाते हैं तो मुझे नहीं लगता MRF का टायर कुछ ज़्यादा सक्सेस रहेगा। बाकी भाई देखते हैं, आप कमेंट करो। और अभी चलते हैं इधर की साइड में। बाकी भाई इधर फ्लैग्स वगैरह भी लगा रखे हैं भाई, 15 अगस्त तो चला गया। अब ये चलो ठीक है। चलो आज थोड़ा अच्छी सी सड़क दिखाते हैं आपको, कहाँ शायद तक मज़े आ जाए आपको थोड़े बहुत। वो थोड़ा भाई लॉन्ग डिस्टेंस हाईवे है, मतलब एक तरह का लंबा खासा हाईवे है। बाकी चलते हैं चेक करवाते हैं। ट्रैफिक वगैरह लगा रखा है भाई, ट्रैफिक भाई भाई भाई, कॉप्स वगैरह का सीन नहीं है। थोड़ा बाइक को हम साइड में रोकते हैं ताकि कॉप्स वगैरह का प्रॉब्लम ना हो, और मे भी हमें थोड़ा राइट चलना चाहिए भाई। ट्राई करते हैं, थोड़ी देर वेट करते हैं क्या सीन होता है, तो लेट्स गो। बाकी भाई ये वाली रोड भी खतरनाक है। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ओह भाई कुत्ता कुत्ता, कुत्तों से बड़ी पड़ती है भाई। भाई साहब कब पीछे लग जाएंगे कुछ मालूम नहीं है, फिर यहाँ रुकना पड़ेगा। ओहो चिच्चा आ रहा है। भाई रिस्क कुछ नहीं लेता है, चलो निकलते हैं। भाई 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 हालांकि रेड हो चुका है यार, ये क्या हो रहा है भाई। इस तरफ में जब भी आओ सिग्नल कभी ग्रीन नहीं मिलता भाई। भाई किस्मत हर जगह अच्छी नहीं होती है, और कहीं कहीं पे किस्मत बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। और जहाँ से निकल रहा हूँ वहाँ पे भाई ग्रीन सिग्नल हो चुका है, और दोनों साइड में भाई बच गया। बड़ा भाई कसम से भाई यहाँ सिग्नल की बड़ी दिक्कत रहती है, ऑलमोस्ट सिग्नल वगैरह बहुत लगता है इधर, पता नहीं इतना क्या है भाई। टाइम टू टाइम जब भी निकलने की ट्राई करता है, ये देखो बिना इंडिकेटर के मोड़ने की ट्राई कर रहे हैं। बहुत सही चच्चा।
यहाँ पे भाई हाथ जोड़ के विनती होती है आराम से निकलने की। ये हो गया ग्रीन सिग्नल। आगे तो भाई चचा लोग बहुत खड़े रहते हैं भाई, चांस ही नहीं लेते। चचा बहुत खतरनाक तरीके से देख रहे थे भाई। लेट्स गो। भाई रिएक्शन तो बहुत है भाई, बच्चों के रिएक्शन तो भाई बहुत खतरनाक आता है, क्योंकि कुछ टाइम पहले हम भी इन रिएक्शंस के अंदर आते थे। जब हमारे पास बाइक नहीं थी तो हम भी भाई रिएक्शंस वगैरह लेते थे, तो वो बात अलग है। बाकी अब मुझे वो टायर की दुकान से देखनी है। कहा भाई आज संडे है तो मुझे लगता है जहाँ तक क्लोज ना हो। बाकी भाई देखते हैं क्या सीन होता है। हो भाई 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 खतरनाक रश है भाई इधर तो। ये गाड़ी बैक आ रही है। भाई बहुत खतरनाक ट्रैफिक है और बहुत लंबा लेवल का ट्रैफिक भाई। पता नहीं इस मूवी की वजह, ओहो मूवी लगी रखी है भाई गदर 2, तो उस चीज़ का ट्रैफिक है। देख रहे हो भाई, ओहो भाई खतरनाक है भाई, खतरनाक ट्रैफिक है। भाई हीट फेंकने लगी गाड़ी। चुपचा चुपचा बीच में खड़ा है भाई, कसम से भाई बिल्कुल दिमाग ही नहीं है भाई। लो जगह बिल्कुल दे नहीं रहे हैं, कॉल पे लगे रखे हैं भाई। चलो यहाँ से यू टर्न मार के देखते हैं कोई खुली है या नहीं खुली टायर की दुकान। बाकी तो भाई ये भाई पूरा रॉन्ग।